Here's a look at why BJP has decided to show Sushil Kumar Modi the door and axed him as the Deputy Chief Minister. First is the biggest factor, the fact that he is seen to be very close to Nitish, in a sense, an aide also to Nitish Kumar. And this perhaps could impact the BJP's plan, because the BJP, in all likelihood, is going to be the dominant force in this government, in the Bihar government led by Nitish Kumar. Sushil Kumar Modi could be seen perhaps by the BJP top leadership as a hurdle to the party's expansion as well in Bihar. The BJP also feels that two OBC, EBC deputy chief ministers can help the party and help them also create some ground among these communities. Axing, in fact, part of the BJP's Mission 2025, which means also to give a lot more new faces and revamp the party's image in Bihar. There's also a likelihood that Sushil Kumar Modi has been let go of as the deputy chief minister to serve a bigger role, and that could be that he's going to be accommodated in the centre as well. So as the NDA is all set to go ahead and officially form the government in Bihar, what's happening in the Mahagathbandhan camp? Well, after they lost the Bihar elections by a whisker, many has blamed the Congress for the poll debacle, as the grand old party won only 19 of the 70 seats it contested in Bihar. Mahagathbandhan ally RJD has attacked the Congress over the loss. RJD leader Shivanand Tiwari has said that Congress became a shackle for the Mahagathbandhan. He said that while the elections were on, Rahul was busy having a picnic at Priyanka's house in Shimla. He further said that Rahul only came for 3 days to Bihar for poll campaigning, and that Priyanka Gandhi did not even come to Bihar. Congress, meanwhile, has responded to RJD's allegations. You have Bihar Congress leader Prem Chandra Mishra in his tweet saying that Tejaswi Yadav should control his leaders as they're speaking in the language of the BJP. The BJP, meanwhile, is making the most of this strife within the Mahagathbandhan. BJP Sambit Patra took a jibe at Rahul, referring to him as a picnicking president. कांग्रेस जो है महागठबंधन के पैर में जंजीर बन गई. अब 70 उम्मीदवार कांग्रेस के लड़े और कांग्रेस ने 70 सभा भी नहीं किया. राहुल गांधी 3 दिन के लिए आए, 1 दिन में 2 सभाएं की, प्रियंका जी का दर्शन नहीं हुआ, या बिहार से अपरिचित लोग चले आए यहाँ. यहाँ चुनाव हो रहा है, राहुल गांधी जो है प्रियंका जी के साथ जाकर के मैंने शिमला में उनके घर पर पिकनिक मना रहे हैं. इस तरह से पार्टी चलती है क्या? आप जो है आरोप तो ये लग सकता है कि भाई कांग्रेस पार्टी जो है जिस ढंग से अपना कारोबार चला रही है उससे भारतीय जनता पार्टी को मदद मिल रही है. Rohit Singh is joining us live with more details on this. Rohit, as expected, cracks now within the Mahagathbandhan, with the RJD also coming out to question why the Congress didn't do their bit. Well, Akshita, Tar Kishore Prasad is with us at this point of time. He's all tipped to be the next deputy chief minister of Bihar. Chief Minister होने जा रहे हैं, क्या कहना है आपको? देखिए, एनडीए का जो हमारा एजेंडा है, जिस पर हम सबों ने 15 वर्षों तक काम किया है, और माननीय मुख्यमंत्री जी के नेतृत्व में और भी लगातार सूबे के विकास के लिए और बिहार में जो कुछ बचे हुए काम है जो राज्य हित में है उसको करने के लिए जो भी एजेंडा होगा, हम अपनी ओर से भरपूर प्रयास करेंगे कि वो एजेंडा कहीं नीतीश कुमार से कैसे समन्वय स्थापित करेंगे. एक चीज बताइए. अरे, निश्चित रूप से करेंगे. वो मुख्यमंत्री हमारे हैं, हमारे नेता हैं, और मुझे जो दायित्व मिला हम अपने दायित्व में काम करेंगे, वो अपने दायित्व में काम करेंगे. आज तक आप मंत्री भी नहीं रहे, तो आपको लगता है कि ये बड़ा हैंडीकैप है? नहीं नहीं नहीं, बट हम तो बहुत सामान्य रूप में लेते हैं. चलिए ना, इतना बड़ा भारतीय जनता पार्टी का इतना बड़ा नेतृत्व वर्ग है, इतना मार्गदर्शक है, और 15 वर्षों तक हमने जो संसदीय कार्य सीखे हैं और बहुत नजदीक से गवर्नेंस को देखा है, समझा है, और लोगों की आकांक्षाओं को और उनकी अपेक्षाओं को समझा है, उसको सरकार में रहकर उसको कार्य रूप देना है. आपको कब बताया गया कि आप डिप्टी चीफ मिनिस्टर होने वाले हैं? देखिए, मुझे अभी माननीय मुख्यमंत्री जी का फोन आया कि आप उप मुख्यमंत्री के रूप में. दूसरा उप मुख्यमंत्री विभाग भी आप लोग के पास ही होगा?
अभी उस पर कुछ नहीं कह सकते हैं। मेरा राष्ट्रीय नेतृत्व और प्रदेश नेतृत्व माननीय मुख्यमंत्री जी के साथ बात कर रहा है। उप मुख्यमंत्री भी होगा दो? हाँ, रेणु जी दूसरे उप मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लेंगे और हमारी दीदी हैं और महिला सशक्तिकरण के क्षेत्र में एनडीए ने काफी काम किया है और भारतीय जनता पार्टी ने महिलाओं के ताकत को कितने मंत्री समझा है और विधानसभा अध्यक्ष तो आप ही के पार्टी के होंगे, इस पर हम कोई टिप्पणी नहीं करेंगे। वो राष्ट्रीय नेता आप दोनों के अलावा कितने मंत्री होंगे, उस पर भी कोई टिप्पणी नहीं करेंगे। सुशील मोदी की कमी कितनी खलेगी, क्योंकि आप हमेशा उनके नहीं, हम आगे भी उनके छत्र छाया में रहेंगे और उनके साथ साथ जो मेरा इतना बड़ा नेतृत्व वर्ग है, हमारे कई बड़े मंत्री रहे हैं, उनके साथ मिलकर उनके मार्गदर्शन में हम सब काम करेंगे। जो मेरा दायित्व है वो हम उस दायित्व में काम करेंगे और जो लोग अपने, और जहां तक माननीय सुशील मोदी जी का बात, उसके बारे में कुछ कहना है क्या? ठीक है, राजनीति चलो जल्दी राष्ट्रीय नेतृत्व बाबू चलो बोलो दो ही सवाल। बिहार के अगले उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद जी हमारे साथ। ओके सो रोहित गेटिंग अस दैट एक्सक्लूसिव कॉन्वर्सेशन विद तारकिशोर प्रसाद, हु स्टार्टेड टू बी द नेक्स्ट डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर ऑफ बिहार। ही इज गोइंग टू बी शेयरिंग दैट रिस्पॉन्सिबिलिटी विद रेणु देवी। बोथ ऑफ देम हैव बीन चोजन बाय द बीजेपी टू टेक ओवर द मैंटल फ्रॉम सुशील कुमार मोदी, सो दे विल बी द नेक्स्ट डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर्स ऑफ बिहार। तारकिशोर इन फैक्ट टेलिंग अस दैट ही मे बिकम द डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर, दैट ही received some sort of an indication on that front from the BJP. The BJP is known to, of course, play its cards very close to its chest till the very last minute. But this is the information that we're picking up, that Sushil Kumar Modi will not have a role in the Bihar government. It will instead be Tarkishore as well as Renu Devi. Let me take this across to Rohit. Rohit, we just played out live your conversation with Tarkishore Prasad. Any communication from the BJP high command to Tarkishore and Renu Devi confirming that they're the next deputy chief ministers? Well, Tarkeshwar Prasad has confirmed that he has got a call from Nitish Kumar that he will be the deputy chief minister, and along with Renu Devi is also the deputy chief minister. So there will be two deputy chief ministers from the BJP camp this time. This has been confirmed now. Nitish Kumar has called Tarkishore Prasad and Renu Devi in this regard and informed them that he will be having two deputy chief ministers. So BJP asserting itself, and this is for the first time on the lines of Uttar Pradesh, we are seeing that there will be two deputy chief ministers in Bihar. Okay, and we'll have to see really what that means with regards to the power equation in Bihar. Does it mean that the BJP will be the one actually running the government and not Nitish Kumar? Rohit, thank you for joining us. So even as, you know, there's a lot of talk about the double deputy chief ministers, Tarkishore Prasad confirming to India Today that he's received a call from Nitish Kumar that he is going to be his deputy. We'll continue getting you the latest coming in from Bihar. Remember that 4:30 is when the swearing-in ceremony will take place. Let me also now just play out for you that exclusive reaction from Tarkishore Prasad. माननीय मुख्यमंत्री जी का फोन आया था और उन्होंने उप मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लेने की बात कही है। क्या इस बार बीजेपी में सिर्फ एक ही उप मुख्यमंत्री होगा? नहीं, जो जानकारी मिल रही है उसमें दो उप मुख्यमंत्री होंगे और एक हमारे वरीय नेता हैं रेणु देवी जी, वो दूसरे उप मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लेंगे। उत्तर प्रदेश के मॉडल पे काम हो रहा है, पहली बार बिहार में दो उप मुख्यमंत्री होंगे। देखिए, तो अच्छी बात है ना कि महिला सशक्तिकरण के दिशा में माननीय मुख्यमंत्री के नेतृत्व में और माननीय सुशील कुमार मोदी के नेतृत्व में हम सबों ने जो काम किया है, तो उसमें महिलाओं के सशक्तिकरण पर हमारी सरकार ने काफी काम किया है और यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने भी काम किया है, तो बिहार में ये एक अच्छी बात होगी। नीतीश कुमार जी के साथ समन्वय कैसे बनाएंगे? क्योंकि आप निश्चित रूप से बनेगा, हम सब 15 वर्षों से उसी आधार पर काम कर रहे हैं, हमारा नेतृत्व काम कर रहा है, हमारे आदरणीय सुशील कुमार मोदी जी काम किए, उसी को आगे बढ़ाना है। उसमें नीतीश और मोदी का फॉर्मूला, नीतीश और मोदी की जोड़ी तो बड़ा कंफर्टेबल थी। अरे, मेरे साथ भी सबकी जोड़ी कंफर्टेबल रहेगी, सब हो जाएगा कहीं। लेकिन आपको, लेकिन मंत्री का आपको अनुभव नहीं है मंत्री पद का, तो कैसे मतलब आप निर्वहन? अरे, शासन को बहुत नजदीक से देखा है और
विधायकों की एक बड़ी भूमिका होती है, विधायक के बाद ही फिर लोग मंत्री बनते हैं, तो विधायक बन गए, अब फिर अब मंत्री उप मुख्यमंत्री बनेंगे, तो ऐसा थोड़ी है कि इतना लंबा जो अनुभव है राजकाज का। सरकार में बीजेपी का ज्यादा प्रतिनिधित्व होगा, ज्यादा संख्या आप लोग के पास है। देखिए वो राष्ट्रीय नेतृत्व इस मामले को देख रहा है, अध्यक्ष पद को लेकर भी आप लोग वो भी राष्ट्रीय और नेतृत्व देख रहा है, उस पर कोई टिप्पणी नहीं। महत्वपूर्ण मंत्रालय, गृह मंत्रालय जैसे आप लोग चाहेंगे बीजेपी के पास हो। देखिए हम बताए ना कि ये जो कुछ मामला है जो राष्ट्रीय नेतृत्व उसको देख रहा है, अभी तो हम विधायक दल के नेता निर्वाचित हुए हैं, अभी मंत्री पद का या उप मुख्यमंत्री पद का शपथ लेना बाकी है, इसलिए इसके पृष्ठभूमि में जो तैयारियां चल रही है वो हमारे दल के शीर्ष नेता देख रहे हैं, इसलिए कोई टिप्पणी करना मेरा उचित नहीं होगा, ये आप नेतृत्व वर्ग से बात। हाय एवरीवन, प्रीति चौधरी है, होप यू लाइक दिस वीडियो। फॉर लेटेस्ट न्यूज एंड एनालिसिस लाइक एंड सब्सक्राइब टू द इंडिया टुडे यूट्यूब चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकॉन टू स्टे अपडेटेड। Thank you for watching.